मैं एक धानी साहब ताडे बारे में गल करनी चाहना, तुहानू मैं शॉर्ट च गल दसनी चाहना, याद भी करवानी चाहना कि तुसी एक जगह ते कब्जा करन गए सीगे अंतरजामी कलोनी, 150 बंदा ताडा कृपा नाल ही नाल JCB तुसी खड़ी। शर्म वाली उदों गल होई कि जिहड़ी श्रोमणी कमेटी दो कदम गांह जाण दी गल करदी सी जदों उहनां ते परचा दर्ज हो जांदा ते जदों परचा हो गया तो जिहड़ी श्रोमणी गुरद्वारा प्रबंधक कमेटी कहिंदी सी असीं दो स्टैप गांह नूं जांदे आ, उह श्रोमणी कमेटी ने परचा होण तों बाद तेजा सिंह समुंदरी हाल दे आउंदिआं तक पिछा भौंके नहीं वेख्या। वेखो इह कहिंदे श्रोमणी कमेटी दो स्टैप गांह नूं जांदी, असीं मूर्खां असीं वी लोकल बंदे रहिण वाले आ कि इह प्रधान जी हमेशा कोई इह हल नहीं हुंदा कि कृपाना लै जाओ तो JCB लै जाओ ते कंधा ढा दो लाला लाला कर दो बाद च आ जाओ तो लोग कहते अकाली दल धक्का कर गया, अकाली दल धक्का कर गया। सारा कसूर तुहाडे मुलाजमां दा ते बदनामी साडे ते। तुसीं तुहानूं इह मेरियां सच्चियां गल्लां कौड़ियां लगणियां, मैं तुहाडे दफ्तर दा प्रबंध वेख के आया, तुसीं मैनूं कहिंदा भर्ती बंद आ ते प्रधान जी कोई सकत्तर कोई मैनेजर कोई छड्या जे जिहदा पुत भतीजा नानी दोधी तुसीं भर्ती नहीं करती, सीधे बिल मुक्ते, बिल मुक्ते भर्ती। ते जे कोई गरीब बेचारा कोई आ गया लोड़वंद, क्योंकि की तुसीं 250 रुपये तनखाह ते रखना होंदा उहदे वरी तुसीं पहिलां भगा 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 के मारो वजह भर्ती बंद मैं नहीं करता। ਇਹ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕਰਨੀ ਚਾਹੁੰਦਾ ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਮੈਨੇਜਰ ਸਾਹਿਬ ਆ ਸਕੱਤਰ ਸਾਹਿਬ, ਜਿੱਥੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਥਾਂ ਬਣਦੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰੱਖੋ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੀਡਰਾਂ ਦੇ ਸਿਰ ਤੇ ਨਾ ਪਾਓ, ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਕੰਮ ਕਰੋਗੇ ਤੇ ਲੋਕਾਂ ਜੇ ਅਸੀਂ ਵੀ ਸਾਡੀ ਅਸੀਂ ਸਮਝੀਏ ਕਿ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਲੋਕ ਤਾਂ ਆ ਜਾਂਦੇ ਕਿ ਲੋਕ ਇਹਦੇ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੇ ਨਾ ਕੋਈ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ, ਪਰ ਦੁੱਖ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਕਿ ਜਿੱਥੇ ਜਾਇਜ਼ ਕੰਮ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਮੇਰੇ ਵੀਰੋ, ਅੱਜ ਮੈਂ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਵੀ ਕੋਈ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਗਲਤੀ ਕਰਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਉਹ ਸਿੱਧੀ ਤੇ ਸਿੱਧੀ ਗੱਲ ਸਾਡੀ ਪਾਰਟੀ 'ਤੇ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਸਾਡੇ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸਾਹਿਬ 'ਤੇ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਇੱਕ ਧਾਨੀ ਸਾਹਿਬ ਤੁਹਾਡੇ ਬਾਰੇ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਸ਼ੋਰਟ 'ਚ ਗੱਲ ਦੱਸਣੀ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਯਾਦ ਵੀ ਕਰਵਾਉਣੀ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਕਬਜ਼ਾ ਕਰਨ ਗਏ ਸੀਗੇ ਅੰਤਰਜਾਮੀ ਕਲੋਨੀ, 150 ਬੰਦਾ ਤੁਹਾਡਾ ਕਿਰਪਾ ਨਾਲ ਹੀ ਨਾਲ JCB ਤੁਸੀਂ ਖੜੀ, ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਤੁਹਾਡਾ ਸਕੱਤਰ ਹੈ ਇੱਕ ਪ੍ਰਤਾਪ ਸਿੰਘ, ਜਿਹੜਾ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਦਲੇਰ ਬੰਦਾ, ਜਿੱਥੇ ਮੈਂ ਸੋਚਦਾ ਕਿ ਇਹ ਲੋਕ ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਗੇ ਫੋਕੀ ਵਾਹ ਵਾਹ ਬਣਾਉਣ ਦੀ ਖਾਤਰ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਵੱਡੇ ਪੱਧਰ 'ਤੇ ਬੇਇੱਜ਼ਤੀ ਕਰਾ ਰਹੇ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਸੋਚਦੇ ਸਮਝਦੇ ਨਹੀਂ। ਉਸ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕਬਜ਼ਾ ਕਰਨ ਗਏ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਗਿਆ, ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਉੱਥੋਂ ਦੇ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਲੋਕ ਆਏ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਜੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਵਾ ਤਾਂ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਉੱਥੇ ਇੱਕ ਬਾਹਰ ਤੰਬੂ ਲਾ ਕੇ ਆਪਦੇ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਬਿਠਾ ਦੇ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਜੇ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਕਮੇਟੀ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹੋ ਤੰਬੂ ਅੰਦਰ ਲਾ ਲਓ, ਜੇ ਜਗ੍ਹਾ ਨਹੀਂ ਜੇ ਡਾਕੂਮੈਂਟ ਆ ਜੇ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਪੂਰੇ ਨਹੀਂ ਫਿਰ ਤੰਬੂ ਚੁੱਕ ਲਓ, ਗਲੀ 'ਚ ਤੰਬੂ ਲਾਉਣ ਦਾ ਕੋਈ ਮਤਲਬ ਨਹੀਂ ਬਣਦਾ। ਅਤੇ ਧਾਨੀ ਸਾਹਿਬ ਤੁਹਾਡੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਸੀਗੇ ਕਿ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ 2 ਕਦਮ ਗਾਂਹ ਜਾਂਦੀ ਆ, ਪਛਾਣ ਹੀ ਆਉਂਦੀ, ਔਰ ਗੱਲ ਤੁਹਾਡੀ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਆ। ਜਿੱਥੇ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਜੀ ਦੀ ਗੱਲ ਆ, ਜੇ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕੋਈ ਏਡਾ ਨਾਸਤਿਕ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਦੀ ਸਪੋਰਟ ਕਰੇ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਜੀ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ। ਪਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਗੱਲ ਕਹੀ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਪ੍ਰੋਪਰ ਡਾਕੂਮੈਂਟ, ਚਲੋ ਮੈਂ ਵੀ ਨਾਲ ਚੱਲਦਾ ਤੁਹਾਡੇ, ਆਓ ਚੱਲੀਏ ਫਿਰ ਕਬਜ਼ਾ ਲਈਏ। ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਤੁਸੀਂ ਟੈਨਸ਼ਨ ਨਾ ਲਓ, ਅਸੀਂ ਆਪੇ ਮਸਲਾ ਕਰ ਲਾਂਗੇ। ਥੋੜ੍ਹੇ ਦਿਨ ਬੀਤ ਜਾਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ, 5-7-10 ਦਿਨ ਬੀਤ ਜਾਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ, ਮੈਂ ਰਾਜ ਸਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਭਿੱਟੇਵੜ ਜੀ ਨੂੰ ਫੋਨ ਕਰਦਾ ਕਿ ਭਿੱਟੇਵੜ ਸਾਹਿਬ ਚੰਗੇ ਨਹੀਂ ਲੱਗੀਦਾ, 10 ਦਿਨ ਤੋਂ ਉੱਥੇ ਤੰਬੂ ਲੱਗਾ ਵਾ, ਧਾਮੀ ਸਾਹਿਬ ਨਹੀਂ ਸੁਣਦੇ, ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਸੁਣੋ, ਤੁਸੀਂ ਲੋਕਲ ਬੰਦੇ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਤੰਬੂ ਚਾਹੇ ਤਾਂ ਆਪਦੀ ਜਗ੍ਹਾ 'ਚ ਕਰ ਲਓ, ਚਾਹੇ ਤੰਬੂ ਚੁਕਾ ਲਓ। ਅਤੇ ਭਿੱਟੇਵੜ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਮੈਨੂੰ ਅੱਗੋਂ ਜਵਾਬ ਆਇਆ ਕਿ ਗਿੱਲ ਸਾਹਿਬ ਅਸੀਂ ਉੱਥੇ ਗੇਟ ਲਾਉਣ ਲੱਗੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਗੇਟ ਲਾ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਲੋਕ ਕਰਕੇ ਤੰਬੂ ਚੁੱਕ ਲਿਆਵਾਂਗੇ। ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮੈਂ ਹਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗੇਟ ਲਾਉਣ ਦਊਗਾ, ਉਹ ਬੜੇ ਕੌਨਫੀਡੈਂਸ ਨਾਲ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਲਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ, ਕਹਿੰਦੇ ਜਗ੍ਹਾ ਹੀ ਸਾਡੀ ਆ, ਮੈਂ ਬੜੀ ਵਧੀਆ ਗੱਲ ਹੈ, ਜਾਓ ਫਿਰ ਲਾਓ ਗੇਟ। ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਤੋਂ ਵੱਧ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ। ਉਦੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਕਿ ਜਦੋਂ ਬੰਦਾ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਵਾਰ ਵਾਰ ਆਇਆ ਕਿ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਨਜਾਇਜ਼ ਕਰ ਰਹੀ ਆ, ਮੇਰਾ ਕੋਰਟ 'ਚ ਕੇਸ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਵਾ, ਅਤੇ ਗਿੱਲ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਮਾੜਾ ਮੋਟਾ ਹੀ ਤੁਹਾਡੀ ਮਦਦ ਕੀਤੀ, ਅਸੀਂ ਵੀ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੇ ਬੰਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਸਾਡੀ ਬਾਹ ਫੜੋ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਜਿੱਥੇ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਜੀ ਦੀ ਗੱਲ ਆ ਗਈ, ਮੈਂ ਉੱਥੇ
जिनी क मैं प्रधान जी ने गल की तंबू चुकाने वाली उदों बाद मैं कोई गल नहीं की। मैं उतों वापस आ गया, उन्होंने मैं बंदे समझा था कि भाजी सॉरी सरदार हरपाल सिंह जी, मैं ताड़ी इस केस च मदद नहीं कर सकता। शर्म वाली उदों गल हुई कि जिहड़ी श्रोमणी कमेटी दो कदम गांह जाण दी गल करदी सी जदों उन्हां ते परचा दर्ज हो जाता, दो एफ आई आर दर्ज होंदियां, एक 297 एक 298 17 तरीक नूं दो चोरी तक का परचा दर्ज हो जाता। तो सब तो वड्डी शर्म वाली गल है कि साढ़े जिन्होंने जेडे अपने आप को बहुत उत्थे मैं समझदा कि एक फाने खान समझदा सकत्तर जिहड़ा जिदे मैं प्रधान जी समझदा, तुसीं बड़े सत्कार योग जो यार तुसीं कुछ आप ते बचो, तुसीं इन्हां बंदिआं ते कहिंदे पार्टी की भी बेइज्जती कराउंदे हो। प्रताप सिंह वर्गिआं तों प्रताप सिंह ने कहता कि मैं जांदिआं कब्जा ले लैणा, मैनेजर ने कहता आप सारे मैनेजरां दे प्रताप सिंह ते परचा धोना, उन्हां नाल साडे दो श्रोमणी गुरद्वारा प्रबंधक कमेटी के मैंबर साहिबां ते परचा तुसीं करा के रखता सत्कार योग दे। मैं तो उन्होंने भी मैंबर साहबान भी बेनती करता कि यार तुम थोड़ा बहुत आप भी वेख लिया करो कि आप स्ट्रोंग है उत्थे कब्जा लैन च, कल आप पुठे पैड़ी पैरी ना मुड़ना पै जाए। तो मैं तो हैरान होया कि जो परचा हो गया तो जिहड़ी श्रोमणी गुरद्वारा प्रबंधक कमेटी कहती सी असीं दो स्टैप गांह नूं जांदे आ, उह श्रोमणी कमेटी ने परचा होण तों बाद तेजा सिंह समुंदरी हाल दे आउंदिआं तक पिछा भौंके नहीं वेख्या वेखो, इह कहिंदे श्रोमणी कमेटी दो स्टैप गांह नूं जांदी। असीं मूर्ख आ, असीं वी लोकल बंदे रहिण वाले आ, सानूं ते पता ही कि इह प्रधान जी हमेशा कोई इह हल नहीं हुंदा कि कृपाना लै जाओ ते JCB लै जाओ ते कंधा ढा दो लाला लाला कर दो बाद च आ जाओ। तो लोग कहिंदे अकाली दल धक्का कर गिआ, अकाली दल धक्का कर गिआ, तो कराउंदे आ तुहाडे कोल मैनेजर ते तुहाडे प्रताप सिंह सकत्तर होणी ते बदनामी दे पार्टी सारा कसूर तुहाडे मुलाजमां दा ते बदनामी साडे ते, वह भी बंदे चलो साढ़े नाल टुट गए कोई गल सानू कोई गल नहीं है जाइशू। मैं तुहानू यह बेनती करनी चाहुंदा वेखो ये भी तुहाडा प्रबंध माड़ा जी, तुहाडे कोल कोई चंगा भला साहबे शहीद बंदा जावे तुहाडे मैंबर जाण तो पिछे होण ते तुहाडे सकत्तर कुर्सियां ना छड्डण उत्थे मैंबरां नूं। बीबी जगीर कौर जी प्रधान रहे आ, उन्हां दफ्तर के बाहर लिख के लाता ही काम, मतलब उदों सोए मेरे दफ्तर के विच मुलाजम नहीं होना चाहिए। तो किसे असीं जाणे हाँ साडी गल सुनदे ही बहने हाँ, मनते ही नहीं मनते, सही ही गलत ही वह सानू दस देंदे ही, पर आ कुछ नहीं होता उत्थे मुलाजम कुर्सियां ते बैठे होते मैंबर लाइनां च लगे होण। तुसीं तुहानूं मेरियां सच्चियां गल्लां कौड़ियां लगनियां, मैं तुहाडे दफ्तर का प्रबंध वेख के आया। तुसीं मैं तुहाडे कोल एक दिन चले गया, एक मेरे हल्के दीआं विचारियां बड़ियां पुअर लेडीज़ ने तीन, उन्हां दे माता दे घर वाले की डैथ हो गई, वो एक नौजवान बेटे की नशे नाल डैथ हो गई, तीजा बहुत वड्डा नशेड़ी है, तो तीन लेडीज़ ने वो कहिंदियां पुत कितना कितने भावें सानू अपना लोहा दे लवा दे, सानू कितना कितने लवा दे। मेरे भी मन च तरस आया, मैं यार मैं जाके प्रधान जी सारी इन्हां दे परिवार की गल दसांगा शायद रख लैणगे। तुसीं मैनूं कहिंदा भर्ती बन दिया, तो प्रधान जी कोई सकत्तर कोई मैनेजर कोई छड्डिया जे जिहदा पुत भतीजा नानी दोधी तुसीं भर्ती नहीं करती, सीधे बिल मुकते मुंडिया तक। तो जे कोई गरीब तुहाडे कोल करा जांदा, वह महल्ले ने मैनूं सारे ने कहा उस महल्ले ने कि भाजी ये परिवार बड़ा गरीब जे तुसीं इन्हां दी बांह फड़ो, तो अज वह महल्ले ने तुहाडे सारिआं दी बल्ले बल्ले बन्नी। तो जो मैं उन्हां दी जाके फाइल मोड़ा कि उन्हां जवाब देता, तो वह अज लोगों के तुहाडी की इमेज गई होगी, चाहे तो तुसीं करो ना। आ तीन चार साल भर्ती नहीं हुई, अं ठोक के लोगों को कह दें भाजी नहीं हो रही, जितों भी होंगी तुम करा लो फिर सानू दस्यो नहीं हुई तो नहीं हुई। तुम आगे भर्ती वाला काम छेड़ता, पर यह थोड़ा कि जो 1.5 लाख रुपया तनखा सकत्तर मैनेजर लै रहा वह गां पुत भतीजे नानी दोधी जवाई ती भनेवे सब बिल मुक्ते भर्ती। तो जे कोई गरीब बेचारा कोई आ गया लोड़वंद, क्योंकि की तुम 2-250 रुपये तनखा से रखना होता वे वाली तुम फैला भगा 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 के मारो बजा भर्ती बंद, मैं नहीं करता। किहड़े मैंबर साहबान दे मैं कहे दा कोई दुखी नहीं, मेरे को प्रूफ आ सबूत आ, पांच बंदे एक मैंबर दे तुसीं रखते जी सदके रखो, वो जे कोई गरीब आ जाता कोई साडे वर्गा अहीं इक लै गया कदे कड़ी आ करांगी। सो ये ना सोचो कि खरे दा मैं बंदा नहीं रखिया, इस करके ये ज़्यादा पिटदा वा, ये मैं रखा लूँगा जे कदे मेरा जोर पै गया मैं रखा लूँ। मैं तुहाडे अगे अरदास मतलब हाथ जोड़े ही, मैं जब शिकुर रामदास अगे जोड़ दूंगा तो कम तो अगले तो हो ही जाना, क्योंकि रब तो वड्डा तो कोई नहीं, दुखी की तो बार अपने फड़नी फड़नी है, तुम्हें ना फड़ोगे तो कोई होर ने फटा होर तरीके फड़ा लागे होर कई तरीके फड़ी जाऊगी। पर तुम आपका प्रबंध सही करो, काली मार्केट तुम चल गए भंगाली साहब नाल भेजता, ये जेडे सत्कार योग मैनेजर ने सकत्तर ने यह सिर्फ एक ताे अगे फोकी सर शोहरत वास्ते फोकी शोहरत वास्ते प्रधान जी अं आ कर दें अं जो कर दें, फिर इन्होंने हम पूछना ही क्यों नहीं हो। उत्थे जाके तुसीं काली मार्केट दे विच जाके JCB फेरनी शुरू करती, कृपाना वाले लै गए लोग उतों अली अली कर मैनू फोन करना
मैं उत्थे गया, मैं वेख्या वाकया कई दिन मशीन मशून तुम थले देतियां, कि तरीके हल कर दो, कृपाना लै जाओ, जेसीबी लै जाओ, हल हो जाता, सारी मार्केट इकट्ठी होगी। अगले दिन मेहता साहब सरदार रजाब सिंह जी भिटेवाड़ साहब, मैं बह के उन्होंने सारे की गल ते अगे रखी, इन्होंने मैंबरों के अगे रखी, इन्हों के मन योग अंदर आ गई, तो उन्होंने भी एग्री हो गई, तो ताड़ा मसला हल हो गया। पर यह कोई हल थोड़ा हो गया, जेसीबी लै जाइए, कृपाना लै जाइए, तो उत्थे जाके मसला हल हो जूगा। ये मैं तुम्हें बेनती करनी चाहना, जेडे तुहाडे सत्कार जो मैनेजर साहब आ सकत्तर साहब, जिथे इन्हां दी थां वधी, इन्हां नूं रखो, इन्हां नूं लीडर दे सिर ते ना पाओ, लोगों के काम करोगे तो लोग जे अं भी साड़ी समझिए कि साढ़े को लोग तो आ जाते, कि लोग अकाली दल को श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी है, पर दुख इस गल का कि जिते जायज काम नहीं होता, तो लोगों ने सारे सकत्तर के तुम, मैं जिस तरह पहला गल की रख ले, पर लोगों के दे तुम कहे गरीब की भी बाहनी फटती। सो इस करके थोड़ा जा अपने अंदर सैट करो, ये गल ते वास्ते बहुत गलत है। हूँ आप परचा करा के पिछा मुड़े तो की मुड़े, जिधर मैं तुम्हें क्या है, तो मैं माड़ा फिर ताना प्रेसर किया, मैं इन्हें ना पता नहीं तलबीर का कि इंट्रस्ट आ, ठीक है वो मेरे अकाली दल के वर्कर ही, मैं गल करनी चाहिए, पर वो मसला यह जहाँ कि श्री गुरु रामदास जी ने रिलेटेड ही, पर दुख इस गल का आया कि दो स्टैप गांह जाने वाली श्रोमणी कमेटी ने पला नहीं झाड़ के वेख्या बज तेजा सिंह समुद्री हाल तक आया कि बीती है। सो इस करके अपने आप जो कोई स्टैप चुकते होंगे ना, ये सकत्तर के मैनेजर के मगर ना लगो।